फाइनली हो हेलो गया। दोस्तों, तो देखिए अबे ये तूने मोटे मेरा का हाथ चाप दिया। बाप रे, वीडियो को ये तो लास्ट तक बवाल बने हो रहो गया। दोस्तों, बहुत चल तू मजा आने जल्दी से वाला पेड़ है पे चढ़ इसको जा और देखने जैसे ही में। मैं बोलूं तो ऊपर से देखिए अंडा दे अब क्या देना। कर रहा है, मुर्गे को ये पेड़ पे रख दे रहा अरे है। ये इतना बोल जल्दी दिया कहाँ कि जब चला मैं गया? बोलूं तो अंडे अच्छा देना तो ये तू। पेड़ पे और चढ़ देखो गया। ये अंडे देने के लिए बोलता है कि ये अंडा देगा। ये देखो, अबे आलू के मोटू छिलके, का तूने मेरे सर पे अंडा फोड़ दिया। आज तो तेरी खैर तो भाई नहीं। देखो अरे अब क्या पहले होता है, पकड़ आगे तो मोटू सही। कैसे बदला लेगा। एक तो काम वीडियो करता के हूँ, एंड तक जल्दी से बने रहे गड्ढा खोद दोस्तों। कर इसमें बदबूदार वीडियो गैस अच्छा भर लगे देता तो लाइक हूँ। जरूर करना। अरे इतनी गंदी स्मेल कहाँ से आ रही है? तो देखो अब क्या किया इसने, बेटा तुमने बैलून बहुत में गलत स्मेल किया। भर आज दिया तो तुझसे गंदा पूरा वाला। हिसाब लूंगा। देखो अब इससे बदला आया लेगा। था बड़ा मोटे से पंगा तो दोस्तों लेने, चल वीडियो गया अच्छा ना लगे तो लाइक जरूर पता। करना दोस्तों।